जय हिंद साथियों, मैं हूं निम्मी कुकरेती और उत्तराखंड पहाड़ी रसोई में आपका हार्दिक स्वागत है। साथियों, आज मैं एक बहुत जरूरी और बहुत अच्छी जानकारी लेकर आई हूं आपके सामने और मुझे उम्मीद है कि आपको जरूर पसंद आएगा। साथियों, ये जो जानकारी है वो लहसुन से जुड़ी हुई है। मैं बहुत दिनों से सोच रही थी कि आपके साथ ये जानकारी शेयर करूंगी, लेकिन थोड़ा देर हो गई किन्हीं कारणों से। तो साथियों, जैसे कि आपको पता है कि लहसुन में जो है काफी मात्रा में एंटीबैक्टीरियल, एंटीवायरल एंड एंटी फंगल गुण जो हैं काफी मात्रा में पाए जाते हैं, जो कि हमारी सेहत के लिए बहुत ही फायदेमंद है। तो साथियों, हमें आज जो ये लहसुन है, इस लहसुन के बारे में नहीं बल्कि हम लहसुन के छिलकों के बारे में आज बात करेंगे। तो साथियों, ये मैंने लहसुन छील के अलग निकाल लिए हैं और आज हम बात कर रहे हैं लहसुन के छिलकों की। तो लहसुन के जो ये छिलके हैं, इससे मैंने ये डंडियां और जो इसकी जड़ें हैं ये अलग कर लिए हैं और इनको हटा लिया है। बाकी जो बाहर के छिलके हैं वो मैंने रख लिए हैं। इनका हम यूज करेंगे। इनको बिल्कुल भी फेंकना नहीं है साथियों। हम अक्सर जो है इन छिलकों को फेंक देते हैं कूड़े में और जो है इसका हम एक तरह से फायदा नहीं उठा पाते हैं। तो आज मैं आपको बताना चाहूंगी कि जो लहसुन के छिलके हैं, इन छिलकों को हमें क्या करना है कि सबसे पहले हमें फ्रेश पानी से इसे 2-3 बार धो लेना है, साफ कर लेना है। उसके बाद अब मैं आपको फायदा बताती हूँ कि इन छिलकों को जो हम धो लेंगे साफ पानी से इस तरह से और अच्छे से हम इसे इस तरह से 2-3 बार हम इसे धो लेंगे, क्योंकि इनमें मिट्टी वगैरह बाहर की जो गंदगी है वो लगी होती है। तो इनको हमें धो लेना है। धोने के बाद हमें क्या करना है, इन छिलकों को हल्के गुनगुने पानी में, जो गुनगुना पानी है उसमें हमें इसे भिगो लेना है रात भर। सुबह इसका हम पेस्ट बना लेंगे और इसको जो है अगर कहीं किसी शरीर के किसी भी अंग में जो है खुजली है तो वहां पर जो है हम उस लेप को लगाएंगे तो बहुत जल्दी और बहुत अच्छा इसका हमें फायदा देखने को मिलेगा। इसके साथ ही अगर हमारे हेयर फॉल हो रहा है, यानी कि बाल हमारे झड़ रहे हैं, बहुत ज्यादा समस्या है बाल झड़ने की, तो छिलकों को हमें क्या करना है, उबाल लेना है और जो उबालने के बाद जो गुनगुना पानी है उस पानी से हमें बाल धोने हैं। बाल झड़ने की जो समस्या है वो दूर हो जाएगी। इसके साथ ही साथियों, आजकल देखिए कोविड बहुत ज्यादा मतलब पूरे विश्व की जो समस्या है वो बन चुका है। तो हमें घबराना नहीं है। इस समय जो है हमें बहुत सोच समझ के और बहुत अच्छे से जो है सावधानी से रहना है। तो हमें ये देखना है कि इस जो ये लहसुन के छिलके हैं इसका क्या यूज है कोविड के चलते हुए। हमें क्या करना है कि अगर सर्दी जुकाम खांसी से संबंधित कोई हमें दिक्कत हो रही है, छिलकों को हमें उबाल लेना है और उस पानी को हम छान लेंगे और छानने के बाद जो है गुनगुना पानी हम इसका पिएंगे। दिन भर हम चाहे पीते रहें, जितनी बार भी हमें पीना है, कम से कम 3 बार तो हमें इसे पीना ही है। और दूसरा एक और उपाय है कि जब ये पानी उबलता रहेगा उस समय हम इसकी भाप लेंगे। तो जब हम इसकी भाप लेंगे तो हमारे जो है एक तो फेस पे भी हमारा फेयरनेस होगा, हमें जो है फेस के लिए भी अच्छा रहेगा और दूसरा हमारे खांसी जुकाम के लिए भी ये बहुत फायदेमंद साबित होगा। इसके साथ ही अगर हाथ में, पैर में कहीं पे सूजन है तो हमें इसको छिलकों को उबाल के पानी गर्म कर लेना है और उस गर्म पानी में हमें हाथ ऐसे, या तो कई बार जोड़ों में कहीं पे सूजन रहती है तो हमें उस पानी में डिप कर लेना है। पानी इतना गर्म होना चाहिए कि हमारे हाथ पैर सहन कर सके। तो उस पानी में हम हाथ पैर डुबो के रखेंगे तो आप देखेंगे कि इसका चमत्कारी प्रभाव आपको देखने को मिलेगा और सूजन जो है गायब हो जाएगी। इसके साथ ही जब हम हाथ पैरों को सेकेंगे उसमें हमें थोड़ा सा आधा चम्मच के करीब नमक भी डाल देना है और तब आप इसका फायदा देखेंगे। चेहरे पे हमारे फुंसी है, दाग हैं, धब्बे हैं, हम बहुत परेशान हैं इन चीजों से। तो हमें क्या करना है, रात भर इन छिलकों को हम भिगो के रख देंगे। सुबह हम इसका
पेस्ट बना लेंगे और जहाँ पे पिंपल हो रखे हैं, फुंसियां हो रखे हैं, दाने हो रखे हैं या डार्क सर्कल हैं, वहां पे हम इस पेस्ट को लगाएंगे। और उसके बाद कितना फायदा हुआ, क्या फायदा हुआ, आप जो है जरूर मुझे जो है मेरी चैनल पे जरूर आप इस चीज को शेयर जरूर कीजिएगा, अपने अनुभव कि आपको सच में इससे फायदा हुआ या नहीं हुआ। क्योंकि ये जो है ट्राई की हुई है, एकदम इसका असर पड़ता है। जो अस्थमा के रोगी होते हैं, अस्थमा के रोगियों के लिए भी ये वरदान है। इन छिलकों को जो है पीस लेना है, भिगो के रखना है, इसे पीस लेना, पेस्ट बना लेना है और फिर शहद के साथ इस चम्मच में लेंगे, शहद के साथ इसे घोल लेंगे। इस पेस्ट को हम अच्छे से मैश कर लेंगे और उसके बाद जो है हम उसको जो है चाटेंगे धीरे धीरे, तो अस्थमा के रोगियों को भी इससे राहत मिलेगी। अगर हमारे बालों में रूसी है, डैंड्रफ जिसे बोलते हैं, डैंड्रफ हो जाती हैं, अगर जुओं की समस्या है, तो इन छिलकों को पीसकर इसमें हम नींबू का रस मिलाएंगे। नींबू का रस जो है मिलाने के बाद इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे और पूरे सिर पे जो है मल लेंगे, जड़ों पे, ताकि जो है जो सिर है, सिर पे जो है ये अच्छे से लग जाए। और उसके बाद 1 घंटे के बाद हम उसे धो लेंगे। उसके बाद जो है ये समस्या, डैंड्रफ की समस्या और जुओं की समस्या एकदम दूर हो जाएगी। अगर बाल सफेद होने लगे हैं, मैं ये तो नहीं कहूंगी कि जो है एजेड लोगों के लिए भी ये जो है कारगर होगा, क्योंकि एज के साथ साथ बाल तो सफेद होते ही हैं, लेकिन छोटी उम्र में, कम उम्र में अगर बाल सफेद होने लगे हैं तो इस छिलके को जो है हम पका लेंगे पानी में अच्छे से। और उसके बाद जो है ऑलिव ऑयल या कोकोनट ऑयल, जिसे जो है नारियल तेल भी बोलते हैं, उसके साथ जो है इस पेस्ट को हम मिला लेंगे और अच्छे से जो है हर सप्ताह जो है इसको लगा के हम बाल धोएंगे, तो हमें अंतर जो है देखने को जरूर मिलेगा। आप जो है ट्राई जरूर कीजिएगा। जिनको इस तरह की कोई दिक्कत है वो जरूर इसको ट्राई कीजिए और जरूर शेयर जरूर कीजिएगा कि आपको वास्तव में इससे जो है फायदा हुआ है या नहीं हुआ है। इसके साथ एक और समस्या साथियों देखने को मिलती है कि कई बार में जो है मस्सों की समस्या हो जाती है, तो हमें ये देखना है, ये समस्या जो है अधिकतर उन जगहों, शरीर के उन अंगों पे देखने को मिलती है जहाँ पे जो है थोड़ा सा नमी रह जाती है। नहाते हैं हम अच्छे से, पानी जो है साफ नहीं हो पाता, तो जहाँ पे नमी रह जाती है वहां पे जो है मस्से हो जाते हैं। उन मस्सों को हम कैसे हटाएं? हमें क्या करना है कि इन छिलकों का भिगोकर और इसके बाद हमें पेस्ट बना लेना है और उस पेस्ट को जो है हम मस्सों पे लगाएंगे और हल्के से उसको कवर करके, चाहे कॉटन से कवर करेंगे या कॉटन की पट्टी से जो है कवर कर लेंगे और दिन में कम से कम 2 से 3 बार हम लगाएंगे, तो बहुत जल्दी ये मस्से जो है झड़ जाते हैं। तो साथियों इतर और कुछ नहीं, तो आप इस जो भिगाए हुए पानी है, इस पानी को जो है सब्जी में उपयोग करेंगे तो सब्जी बहुत स्वादिष्ट बनेगी। तो आपको ये रेसिपी कैसी लगी, आपको ये जानकारी कैसी लगी, आप जरूर जो है मेरे वीडियो में आप अपने जो अनुभव हैं उनको शेयर कीजिएगा। मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए, ताकि जो है जानकारी अधिक से अधिक लोगों तक पहुंच सके। और साथियों नई रेसिपी या नए वीडियो के साथ हम बहुत जल्दी मिलेंगे। तब तक के लिए बाय, जय हिंद।